हेलो एवरिवन एक बार फिर से आप सभी का वेलकम है आपके अपने यूटूब चैनल फैशन नेक्स्ट पर आज की वीडियो में आप देखेंगे फरंट कट ड्रेस के यूनिक डिजाइन जो की आज कल बहुती ज्यादा ट्रेंड में है ऐसे में अगर आप अपने लिए लेटेस्ट फैशन वाली ड्रेस बनाना चाहती हैं तो आज हम आपके लिए ट्रेंड में चल रही फरंट कट ड्रेस के डिजाइन का शांदार कलक्शन लाए हैं ये सभी ड्रेस बहुती लेटेस्ट डिजाइन वाली हैं जिसे आप किसी भी इवेंट पर केरी कर सकती हैं फरंट कट ड्रेस जैसे की नाम से ही पता चलता है कि आगे से किया गया कट वाला डिजाइन इसमें आपको काफी यूनिक डिजाइन मिल जाते हैं जो इंडो वेस्टन लुक का फ्यूजन है इनको आप कई टाइप से इस्टाइल कर सकती है और फेशन में एक कदम आगे रह सकती है इस टाइप की ड्रेस आपको इतना कमफर्ट देती है कि आप इने दिन बर कैरी कर सकती है वैसे भी इस्टाइलिस लुक के लिए ये एक अच्छा उप्शन है और ये हर टाइप की बोड़ी पर सूट करती है अगर आप party के लिए एक अच्छा सा option तलाश कर रही हैं तो इस type की front cut dress को style कर सकती है ये आपकी खुबसूरती में चारचान लगाने का काम करती है front cut dress modern dress का एक type है जिसमें आपको सामने की और cut देखने को मिलता है dress में आगे की और cut होने से सलवार या पलाजो या फिर किसी भी bottom का design भी दिखाई देता है सामने का ये cut आपकी dress को और भी ज़्यादा attractive बनाता है ये dress आगे से open होने की वज़ा से इसका look थोड़ा different लगता है इस dress को आप pant plazo या jeans के साथ भी पहन सकती है और ये काफी attractive look देती है वैसे इस type की dress को स्रिम लड़किया ज़्यादा पहनना पसंद करती है लेकिन अगर color combination और fitting पर अच्छे से focus किया जाए तो fatty girl भी इन dress में stylist दिख सकती है इस type की dress को आप हर type के fabric में बना सकती है लेकिन अगर आप इसे jeans के साथ casual में पहनने का सोच रही है तो आप simple cotton fabric को चुन सकती है अगर आपको भी athenic wear पहनना पसंद है और आप modern style में carry करना चाती है तो ऐसे में आप front cut वाले dress पर focus कर सकती है I hope ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी अगर ये वीडियो पसंद आए तो please वीडियो को like करना ना भूले और साथ ही चैनल को subscribe भी जरूर कर दें तो हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नए टोपिक के साथ आप खुश रहिए मुस्कुराते रहिए